फिर ये सोचा है कि राष्ट्रपति का चुनाव भी लड़ूंगा मैं? हाँ बिल्कुल लड़ूंगा सर, लड़ूंगा है ही। पक्का लड़ेंगे। चलिए इस मीटिंग के बाद में मिलते हैं। बहुत विधानसभा के अंदर भागीर जी खराटे नाम से, इनका वैसे क्या नाम है सर आपका? पूरा नाम भागीर सिंह खराटे बडाटर। भागीर सिंह खराटे बडाटर ऐसे शख्स हैं जिन्होंने 48 चुनाव लड़े अब तक। सोच सकते हो अब 48 चुनाव लड़े। सर सबसे पहले तो आप ये बताइए, ये इतने सारे चुनाव लड़ने के पीछे क्या रीजन है आपका? कैसे आपने मतलब ये मतलब जीत के वो कुछ कानून पास करके जो भलाई करना चाहते हैं, लेकिन वो मौका मिला नहीं, जनता ने दिया ही नहीं मौका। तो कभी आपको फिर ये सोचा है कि राष्ट्रपति का चुनाव भी लड़ूंगा मैं? हाँ बिल्कुल लड़ूंगा सर, लड़ूंगा है ही। पक्का लड़ेंगे। चलिए इस बार आप कहाँ से लड़ना चाहते हैं? अब मैं इससे अब की बार फतेहपुर या मेन सिटी सीकर से लड़ना चाहता हूँ विधानसभा। कौन सी पार्टी से लड़ना चाहोगे आप? पार्टी तो अभी तक किया नहीं, करूंगा सर। ऐसे बिना पार्टी के? नहीं बिना नवल से तो मेरी वो रिजर्व पार्टी है, अखिल भारतीय हिंदू महासभा। अच्छा, और हम देखेंगे। तो अभी ये आपका 49वां चुनाव होगा फिर? ऐसे तो मेरी बच्ची सरपंच का लड़ चुकी है, एक वो मेरी मैडम जिला परिषद का लड़ चुके हैं। 48 50 51 हो जाएगा मेरे परिवार का, तो मेरा तो होगा 49, लेकिन 51वां चुनाव हो जाएगा आपका। 51 चुनाव आपने अब तक लड़ लिए हैं। और अभी ये जो ये लड़ोगे, ये वाला 52वां या 51वां होगा ये ना? 50 आपने अभी तक लड़ लिए हैं। तो देख सकते हैं एक इंसान की हिम्मत देखिए आप। मतलब सामान्य बैकग्राउंड से होकर उसके बाद में 48 चुनाव उन्होंने खुद लड़े हैं, 2 चुनाव इनके और जो रिलेटिव उन्होंने लड़े। तो बताए अब मेन चीज का मुद्दा क्या है? किस चीज को लेकर आप ये आपको क्या आपको सीट पाने की लालसा है? क्या चीज है ऐसी क्या जिसको लेके आप जीत के मतलब सामान्य जनता के कानून में परिवर्तन लाना चाह रहे हैं? मतलब आपको कौन सा कानून अभी ऐसा लग रहा है जिसपे परिवर्तन किया जाना चाहिए कि आपको चुनाव लड़के ही उसको हटाया जा सकता है या सही किया जा सकता है? सर बहुत कानून है ऐसे, वैसे जैसे महिलाओं पर बहुत अत्याचार और कानून तो बना रखे, लेकिन कानून की कोई परिपालना ही नहीं कर। खेती के संबंध में बहुत ऐसे कानून हैं जो DAP यूरिया डाल के किसान लोगों को मार रहे हैं, उसमें भी सुधार होना जरूरी है। जैसे DAP यूरिया डालनी नहीं चाहिए, ये गोबर की खाद से जैविक खेती करनी चाहिए। लेकिन अंधाधुंध लोग पैसे के चक्कर में एक इंसान दूसरे इंसान का पैसे के चक्कर में गला काट रहा है, तो ये थोड़ा ठीक नहीं है। भी आप चुनाव लड़के ये इसको हटाना चाहते हैं, लेकिन सर आप ऐसे डायरेक्ट भी तो विरोध कर सकते हैं ऐसे कि भाई ऐसे इसमें चेंजमेंट हो जाए कुछ। ऐसे पावर हाथ में नहीं आता। अच्छा, तो पावर लेना है, पावर हाथ में लेके फिर कानून आप अपनी राय जरूर रखिएगा। इन्होंने 51 चुनाव अभी लड़ने जा रहे हैं, और इसलिए कि कुछ अमेंडमेंट है उनमें चेंजेस हो, कृषि के जो कानून है उनमें चेंजेस हो, और जो महिला सिक्योरिटी को लेकर कुछ अलग। क्या राय रखते हैं आप ऐसे शख्स के बारे में जिन्होंने 50 चुनाव लड़े हैं और ये इस चीज़ में बदलाव करना चाहते हैं, जनता को थोड़ा और सहूलियत मिले, इसलिए राय जरूर रखिएगा इस पे। और अगर आप इनको जानते हैं तो ज़रूर बताइएगा। ठीक है सर।